एक रवैया का नाम है ये मक्के मदीने में नहीं होती थी मुनाफर क्या मतलब के लिए एक आदमी रवैया है इससे हमने बचना है जैसे शराब से बचते हैं क्यों बचते हैं नाम है तो मुनाफर का नाम है मुनाफर जो है वो अगर हराम है तो करते क्यों हैं अल्लाह के साथ मुनाफर करते हैं अल्लाह के रसूल के साथ मुनाफर करते हैं बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं और कहते हैं मोहम्मद से मोहब्बत हो गई दो यक रंग होना पड़ेगा छोड़ कर, या छोड़ कर या हो जा। या सीखें। दुनिया के रूप हासिल करें पढ़े कोई हर्च नहीं है इंग्लिश इंटरनेशनल सीखनी चाहिए पढ़नी चाहिए इससे आपकी जान छूट सकती नहीं

तो बच्चों को दीनी दी तालीम भी दें दीबी कुतुब भी पढ़ाएं, दीन भी सिखाएं। मैंने एक एमएससी स्टूडेंट से पूछा कुल सुनाओ तुझे नहीं डिग्री कौन सी है एमएससी डबल एम बी एम बी तरह के ग्रेजुएट्स मैंने देखे उनको का तरीका नहीं का नहीं पता

तो सवाल जवाब किस जुबान में होंगे इंग्लिश में तो नहीं, नहीं। ये ये अलग बात है कि उनको हर जुबान आती है देखो ना एक अंग्रेज है अमेरिका में रहने वाला है मुसलमान है तो दुनिया में लाखों मुसलमान चाहे वो इंग्लिश बोलते हैं उनको उर्दू नहीं आती पंजाबी नहीं आती अरबी नहीं आती लेकिन है मुसलमान तो फिर उनका हिसाब पता अल्लाह को हर एक जुबान आती है अल्लाह को हर एक जुबान आती है पश्तों वाले जो हैं उनसे अल्लाह पश्तों में बात नहीं कर सकता कर सकता सिंधी वाले चाइनीज जो मुसलमान हैं उनके साथ वो जुबान जो है वो तो चूचू चाचा है तो उसी के अंदर ही वो सारा इस्लाम सीख भी रहे हैं बता भी रहे हैं जापानी लोग हैं तो टोटल तो जहान को समझे आप जो कहते हैं कि हमारे रसूल सारे जहानों के लिए हैं हमारा रब सारे जहानों के लिए है तो इस जहान का तो अभी हमें पता नहीं अभी इस जहां की बात हुई है मैंने तो की क्या जापान यही जापान यही जहां चाइना बर्तानिया अमेरिका यूरोप कैनेडा अफ्रीका फ्रांस ईरान इराक मिसलस कश्मीर इंडिया ये सारा भी ये जहान है और बात तो हुई है वो सारे जहान अभी तो इस जहान की हमें खबर नहीं ये तो छोटा सा है पाकिस्तान है दो गेट का इससे नहीं हम बाहर निकले हमें तो कभी किनारे से बाहर जाने का मौका नहीं मिलता तो देखें वीजा क्या अपना जो है इसको वसी करें दुनिया कहां तो से कहां कहां से कहां पहुंची हुई है ये सारी अल्लाह ने बनाई थी लंदन किसने बनाया जिसने कुरान में जो है अमेरिका किसने बनाया अल्लाह ने बनाया हवाई जहाज जिसने बनाया उसको अकल किसने दी ये लाइटें बनी किसने बनाई अंग्रेजों ने तो फैसला मुसलमान ये स्पीकर किसने बनाया अंग्रेजों ने पड़ा हुआ है अल्लाह के घर में ये कैमरा किसने बनाया दरअसल रूहानियत का मकसद बेदारी ये शोर प्रोग्राम है करना है अवेयरनेस देनी है खिड़कियां हैं ये बंद है कब्र में चली जाती है हमारे बादशे में ये सिस्टम ही नहीं है अगर कोई बताए

इश्क और मोहब्बत को कहते हैं दीवानगी फरजानगी साहबा कराम को अकल नहीं थी सबसे बड़ी अकल उनके पास थी अकल कुल्ली का फैल उनके पास था हर वक्त खुदाई अकल का फैल उन्होंने लिया हुआ था ऐसा था तो हजूर के बजू पानी क्यों पीते थे इस इश्क की जो बस्ती है इसके दीगर असूल है

बड़ों तो okay. no. mm -hmm. के सामने खड़ा यानी रहा भी तहजीब ने हर वो उल्टा काम करवाना है जो इस्लाम के साथ खड़े होते मोहब्बत के साथ इसी तरह के सामने खड़े होते थे ऐसे रसूल पा के सामने खड़े होते तरीके ने जो तो सिखाया आज तक चले आ रहे हैं इसी तरह खड़े होते हैं जैसे अल्लाह तो है। के सामने बैठते थे? थे वैसे ही अल्लाह के हबीब के सामने बैठते थे उनको पता था कि ये दुई नहीं दोनों के अंदर दुई डालने का नतीजा उन्होंने देख लिया था वही लड़का ने कहा कि मुझे मानना मेरे नायक को ना मानना तो फिर मुझे क्या मानना अल्लाह की जात को मानना जानना ये हजूर के बगैर ना मुमकिन है अति अल्लाह वाति और रसूल हुक्म इलाही अदात करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की सवाल ये पैदा होता है अल्लाह की अदात कैसे करें अल्लाह को ना हमने खाते देखा ना नहाते देखा ना अल्लाह को शादी करते देखा ना अल्लाह के बच्चे हमने देखे ना अल्लाह को कारोबार करते देखा तो फिर अल्लाह की यह ग्राम दीन ने जो समझाया है और हाँ तसवत की बात हो रही थी अंदर की सफाई कर ले दिल दी सफाई जे दीदार चाहिए तू जहान तो की लाना तेनु यार चाहिए ना मस्जिद दी ना मंदिर दी के खेड़ है तेरे अंदर दी कर सो पद मर्द तलंदर दी बंदे में चमोला में की पीर काम एक सूरत है जिल्ले हिला यानी दी पीर दी दे फरमान किसका है मौला ना जलालुद्दीन वो फरमा रहे हैं

जिसे वो जिसे वो वो चलते हैं, हैं, उनका करते तो तो जब सब कुछ अल्लाह तो फिर उनके को हम खुदाबंदी कहें कहें? और क्या कहें? ना ना। उसको हम दर्वारत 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 में कहाको गुमत बना देखा कोई सोने का दरवाजा करोड़ों रुपए का लगा हुआ देखा बाद में जन्नत खुलता देखा तो ये महकमा ही और है वो महकमा और है खुदा जिंदा जिंदों का खुदा है तने बेरूस से बेजार है हक अल्लाह मैं तने बेरूस से बेजार है हक खुदा जिंदा जिंदों का खुदा है, जो जिंदा हो गए मर मिटे बंदा से मौला हो गए जहां और भी है जिसमें फरता है ना दोष धन की दौलत मन की हाथ आती है तो फिर जाती नहीं धन की दौलत है है आता धन है, जाता ना जा। तो अपने मन, मन में डूब कर क्या कर के अगर मेरा नहीं बनता ना बन अपना तो बन तो अपना बनना है कैसे बनना है बातों से नहीं बनना किताबों से नहीं बनना पढ़ने पढ़ाने से नहीं बनना प्रैक्टिकल से बनना है क्योंकि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत जन्द भी जाहन्द भी जाहन्द तो अमर है। अमर चाहिए तो अमल शर्त अमल करें आपको मिल जाएगी जहन्नम अगर चाहिए जहन्नम वाले अमल करें जन्नत चाहिए तो जन्नत वाले करें अमल दोनों के लिए शर्त है अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी एक आपकी अपनी फितरत में नारी ना है रास्ते दो हैं फैसला हमने है, है करना है दिल की आजादी शहनशाही शिकम सामान्य मौत फैसला तेरा तेरे हाथों में है दिल या शिकम ये साथ साल है दोनों ये शिकम है ये देन है तो अगर इसको भाग तो इधर से खाली हो जाए 24 घंटे इसकी फिक्र ये हम गोश्त और कौन है इतना तो होटल खुलते जा रहे हैं चौबीस घंटे वहां मुसलमान इसी काम में लगे क्या शिकम खोरे

तो मेरे भी बंदे थे कई कई दिन घर में चूल्हा नहीं जलता था रवायात में आता है तीन तीन महीने रसूल पाक के घर में चूल्हा नहीं जलता हमारे घर में तो रोज जलता है रसूल पाक के कपड़ों पर पैनल लगे होते थे हमारे लगे किसी के तो फिर जुबान से बातें नहीं है प्रैक्टिकल किसी और चीज का नाम है तो अपना मुहासवा करें चेक एंड बैलेंस करें जायजा लें एनालिसिस करें हजूर ने फरमाया सबसे पहले मैं जन्नत में दाखिल होऊंगा क्या मुझे सबसे पहले मैं जन्नत में दाखिल होऊंगा और मेरे साथ मुसलमान दरवेशों की फकीरों की एक जमात है अमीर लोग सौ साल बाद में दाखिल होंगे एक हदीस में आता पांच सौ साल के बाद तो हमें दीन को भी समझना है और दीन क्या है दूसरों का एहसास दूसरों का एहसास अपनी जात के

कि भाई ये कौन है ये मुझे मानता है ये नहीं मानता ये हिंदू है ये सिख है ये ये उर्दी है जब अल्लाह नहीं देख रहा तो और अल्लाह क्यों देखे खुदाई जहन के ये खुदाई सिफातन के अंदर आती है अल्लाह अपने खाने फिकर की फिक्र नहीं करता दूसरों की फिक्र में लगा है अल्लाह को अपनी फिक्र है कि दूसरों की अल्लाह को दूसरों की फिक्र पड़ी हुई है अल्लाह की

अंतर की सफाई जब सुल्तान को फरमाते हैं जो दम हाचन 14 14 काफर सन रूशियन एहो पढ़ाया जो टाइम फसलत में गुजर गया वो कहते हैं इस्लाम में है नहीं तो दिल की सफाई कैसे होगी इसकी करनी पड़ेगी धुलाई और निकालना क्या है ये गंद बना सारा बाहर निकालना है बस ये निकल गया

मौलाए रूम मैं उस वक्त तक मौलाए रूम नहीं बन सका जब तक ता गुलाम शम्स तबरेज नहीं हूं जब तक शम्स तबरेज की गुलामी में नहीं है तो ये एक इल्म है इसको हासिल करना चाहिए इल्म का मतलब ये नहीं है कि तो पहली सीढ़ी पे खड़े रहो सारी जिंदगी मैट्रिक हम कर लेते हैं तो फिर आगे को पढ़ते हैं बस करना चाहिए ना काफी हो गया। हम कहते हैं नहीं एम ए कर करना है बी ए करना है एम ए करना है एम फे पी एच डी आगे तक जाना है करते हैं तो इधर हम ये कहते हैं कि बस शरीयत की सीढ़ी पे सारी जिंदगी खड़े रहना है नहीं ये काफी नहीं ये सब कोई शरीय नहीं आती थी सारे शरीयत के आलम थे मौलाना निजामुद्दीन बदायूं ने पास महफिल शिकन खाजा निजामुद्दीन दे औलिया बहुत बड़े आलम दीन थे उलमा की महफिलों के अंदर आपके साथ तो बहस नहीं कर सकता था लेकिन जब आए पाक पत्र शरीफ में बाबा दिन ने निशान की बात कर दी तो सोना कबूल हूं कबूल सुभान अल्लाह सरे तस्लीम खान काम रहे हैं नजरें नीची हैं वजह क्या है किधर गया ये उनको पता था ये खुदा मिलना है तो अदब से मिलना है अदब के बगैर को कोई तो बात नहीं है अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता करे आप लोगों ने मेरी बात को सुना रात के इस अहम में इश्क रसूल की वजह से ये सारे यहाँ इकट्ठे हुए हैं अल्लाह रसूल की खातिर तो ये जज्बा आपका काबिल सिताइश है ये कोई छोटी बात नहीं है